Hello students, I am Dr. Umesh Bansod from the Department of English, J.M. Patil College, Bhandara, Maharashtra. In today's lecture, we shall discuss what should we learn from the West. Paschimatya deshon se ya paschim se hame kya seekhna chahiye? Iske bare mein N.R. Narayan Murthy kya sochte hai? Kis prakar se wo apne vicharon ko is extract ke madhyam se rakhne ka prayas karte hai? हम समझने का प्रयास करेंगे। 21वीं शताब्दी में जब सारी दुनिया में और देश में अलग अलग वजह से उथल पुथल मची है, ऐसे दौर में क्या पाश्चात्य देशों से, विदेशी देशों से हम कुछ सीख सकते हैं? ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनके तरफ हमने ध्यान देना चाहिए? इसके बारे में नारायण मूर्ति के विचारों को हम समझने का प्रयास करेंगे। वॉट शुड वी लर्न फ्रॉम द वेस्ट इज अ क्वेश्चन ऑल्सो एंड This discussion is the answer also. N.R. Narayan Murthy, born in 1946, the co-founder of the company Infosys, is one of the India's most successful businessmen. Bharat mein IT industry mein sabse jyada mahatvapurna yogdan dene wale companies mein, private companies mein sabse bada yogdan Infosys ka mana jata hai. Pune mein is company ki sthapna hui thi. Aaj iska headquarter Bangalore mein hai. और इसको स्थापन करने वाले जो अलग अलग मेंबर्स रहे हैं उसमें एनआर नारायण मूर्ति प्रमुख रूप से है। बॉर्न इन मैसूर कर्नाटक, मूर्ति ग्रेजुएटेड विद अ डिग्री ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग फ्रॉम द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग मैसूर इन 1967 में एनआर नारायण मूर्ति ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग से बीई की डिग्री हासिल की है। He followed this up with the master's in IIT Kanpur. Phir IIT Kanpur se unhone master's kiya hai and Murthy started Infosys in 1981 mein phir unhone Infosys ki sthapna ki thi and served as its CEO for more than two decades. Takriban do dashko tak unhone Infosys ke CEO ke roop mein apni sevaye di hai. In 2011 he retired from his position as a CEO of Infosys and took the title of Chairman Emeritus. और 1981 से लेकर 2011 तक उन्होंने अपनी सेवाएं प्रदान की। तकरीबन दो दशक तक उन्होंने CEO के रूप में काम किया इन्फोसिस के। 2011 में अपनी सेवा से निवृत्त होने के बाद में इन्फोसिस में उन्होंने चेयरमैन एमिरेट्स के रूप में उन्होंने काम किया है। In June 2013, he was appointed as additional director and executive chairman of the board for 5 years period. And today, Infosys is acknowledged as a highly respectable and dynamic company. Murthy is married to Sudha Murthy, who is the author and social worker. They have two children. Sudha Murthy ke saath unhone vivah kiya. Sudha Murthy bhi apne aap mein लेखिका के रूप में, समाज सेविका के रूप में पूरे देश को और विश्व को ज्ञात है और अलग अलग संस्कारों की वजह से, अपनी ईमानदारी की वजह से एनआर नारायण मूर्ति इंडस्ट्री में जाने जाते हैं। इस स्पीच की हम चर्चा करते हैं। द स्पीच व्हाट वी मस्ट लर्न फ्रॉम द वेस्ट वाज डिलीवर्ड बाय नारायण मूर्ति व्हेन ही रिसीव्ड द लाल बहादुर शास्त्री National Award for Excellence in Public Administration and Management. Public Administration और Management के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए उन्हें लाल बहादुर शास्त्री National Award से पुरस्कृत किया गया। इसमें Sciences in 2001 from लाल बहादुर शास्त्री Institute of Management ने जब इस अवार्ड के लिए उनको चुना, in his speech as the most successful businessman in India, he argues that Indians need to incorporate certain Western maxims into their value systems. इस अवसर पर नारायण मूर्ति अपनी बात को जब दुनिया के सामने रखते हैं, तो वो ये भी कहते हैं कि अगर पाश्चात्य देशों में कुछ ऐसे सत्य हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जिन्हें हमें incorporate करना चाहिए, सीखना चाहिए, अपने value system के साथ हमें उनको जोड़ना चाहिए। Here, the author has spoken decisively about the role of Western values in contemporary Indian society. वर्तमान स्थिति में भारतीय समाज में पाश्चात्य मूल्यों की क्या जरूरत है? इसको वो decisively एक firm तरीके से वो बताने का प्रयास करते हैं।
सम ऑफ द लेसन ही हैज वैल्यूज इन कंटेम्प्रेरी इंडियन सोसाइटी, कुछ वैल्यूज को तो मूल्यों को वो आज के वर्तमान भारतीय समाज व्यवस्था में जरूरी मानते हैं. एंड सम ऑफ द लेसन ही हैज लर्न फ्रॉम द वेस्ट रिगार्डिंग वैल्यूज आर अप्लीकेबल टू द इंडियन सोसाइटी ऑल्सो. बहुत सारे ऐसे वैल्यूज है, ऐसे मूल्य है जिनको वेस्टर्न कंट्रीज को अपनाना चाहिए, और वेस्टर्न कंट्रीज में बहुत सारे ऐसे मैक्सिम्स, ऐसे वैल्यूज है जिसे भारतीय समाज ने स्वीकार करना चाहिए. हियर द राइटर ड्वेल्स ऑन सम ऑफ देम, कुछ मूल्यों की बात चर्चा यहाँ पर नारायण मूर्ति करते हैं. दीज आर रिस्पेक्ट फॉर द पब्लिक गुड, पब्लिक गुड के लिए ज्यादा से ज्यादा लोगों के कल्याण के लिए सम्मान देना, अकाउंटेबिलिटी, इंटेलेक्चुअल इंडिपेंडेंस, रिस्पॉन्सिबिलिटी टू द कम्युनिटी, डिग्निटी ऑफ लेबर, एक्नोलेजिंग द अकम्प्लिशमेंट ऑफ अदर्स, प्रोफेशनलिज्म एंड रिस्पेक्ट फॉर कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस. ऐसे कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जिनकी चर्चा वो यहाँ पर करते हैं. इंटेलेक्चुअल इंडिपेंडेंस, हमें बौद्धिक रूप से आज़ादी, उसके लिए अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, हमें जिम्मेदारी के साथ उनको निभाना भी है. ये जिम्मेदारी अपने प्रति ही नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी टू द कम्युनिटी की भी बात नारायण मूर्ति करते हैं. समाज के प्रति भी हमारी कुछ जिम्मेदारियां है. डिग्निटी ऑफ लेबर की बात करते हैं, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, हर काम को हमने सम्मान से देखना चाहिए, सम्मान देना चाहिए, इस महत्वपूर्ण बात को भी वो इसमें चर्चित करते हैं. एक्नोलेजिंग द अकम्प्लिशमेंट ऑफ अदर्स, औरों की कामयाबी को अधोरेखित करना, उसका मान सम्मान करना, और अपने काम के प्रति बहुत प्रोफेशनलिज्म के साथ पेश आना, एंड रिस्पेक्ट फॉर कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस. अगर आपने किसी के साथ कोई करार किया है, एग्रीमेंट किया है, तो उसको रिस्पेक्ट करने की आदत डाल देनी चाहिए. ऐसे महत्वपूर्ण विषयों के लिए नए जनरेशन के सामने ये कुछ की वर्ड्स इन आर नारायण मूर्ति रखने का प्रयास करते हैं. द रोल ऑफ वेस्टर्न वैल्यूज इन कंटेम्प्रेरी इंडियन सोसाइटी इज अ सब्जेक्ट ऑन विच आई हैव पॉन्डर्ड फॉर ईयर्स. वो कहते हैं कि कई सालों से मैं वेस्टर्न वैल्यूज भारतीय समकालीन समाज के लिए कितने जरूरी है इस बात के ऊपर विचार कर रहा हूँ. आई कम फ्रॉम अ कंपनी दैट इज बिल्ट ऑन स्ट्रॉन्ग वैल्यूज. नारायण मूर्ति जिस इंफोसिस कंपनी से आते हैं वो अपने वैल्यूज के लिए जाने जाते हैं. टाटा का नाम भी इस श्रेणी में सबसे अग्रणी समझा जाता है. टाटा भी बिजनेस तो करते हैं, पर बिजनेस के साथ अपने वैल्यूज के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते. इंफोसिस जैसे वैल्यू बेस्ड कंपनी से एनआर मूर्ति बिलोंग करते हैं. फर्दर वेरियस स्टेक होल्डर्स ऑफ आर कंपनी इंक्लूडिंग एम्प्लॉयज, इन्वेस्टर्स, कस्टमर्स, वेंडर पार्टनर्स कम फ्रॉम अक्रॉस द ग्लोब. इस कंपनी के जो भी एम्प्लॉयज है, इन्वेस्टर्स है, जो कस्टमर्स है, वेंडर पार्टनर्स से, वो दुनिया के हर कोने से आते हैं. सिर्फ इंडियन कस्टमर्स नहीं है, आईटी के फील्ड में काम करते हुए इंफोसिस ने सारी दुनिया में अपना फैलाव किया है. इसलिए इन सारे कस्टमर्स को, सारे लोगों को ध्यान में रखना होता है, एक पर्सपेक्टिव को डेवलप करना होता है जो ग्लोबलाइज्ड हो. इन दिस कॉन्टेक्स्ट ओवर द इयर्स देयर आर सेवरल एस्पेक्ट्स ऑफ द वेस्टर्न वैल्यू सिस्टम दैट आई हैव कम टू अप्रिशिएट. कंपनी में दो दशकों से ज्यादा सीईओ के रूप में काम किया है उन्होंने, तो बहुत सारे वेस्टर्न वैल्यूज को वो काबिले तारीफ समझते हैं. मोर ओवर एन ऑर्गेनाइजेशन इज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ सोसाइटी. वो इस बात को और आगे लेके जाते हैं, किसी भी कंपनी का जो भी ऑर्गेनाइजेशन होता है वो प्रतिनिधित्व करता है अपने समाज का भी. एंड सम ऑफ द लेसंस दैट आई हैव लर्नड फ्रॉम द वेस्ट रिगार्डिंग वैल्यूज आर आई थिंक एप्लीकेबल टू अस एज अ नेशन. एक कंपनी के तौर पर काम करते हुए, सीईओ के रूप में काम करते हुए, उन्होंने जिन जिन अनुभवों को वेस्टर्न वैल्यूज को देखा है, परखा है, वो हमारे पूरे देश के लिए भी वैसे ही लागू किए जा सकते हैं, ऐसा उनका कहता है. Here are some of them. कुछ वैल्यूज की वो चर्चा यहाँ पर करते हैं. रिस्पेक्ट फॉर द पब्लिक गुड. बहुत सारे लोगों का कल्याण हो, इस बात को हमें रिस्पेक्ट देना होगा. इंडियन कल्चर हैज डीप रूटेड फैमिली वैल्यूज. पेरेंट्स मेक इनार्मस सैक्रिफाइसेस फॉर देयर चिल्ड्रन एंड चिल्ड्रन कंसिडर इट देयर ड्यूटी टू टेक केयर ऑफ एजेड पेरेंट्स. ये हमारी भारतीय
फैमिली सिस्टम का हिस्सा रहा है। हमारे फैमिलीज में, हमारे परिवार में जो भी पेरेंट्स होते हैं वो अपने बच्चों के लिए बेतहाशा त्याग करते हैं, बलिदान करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं। इसके एवज में बच्चे भी माँ बाप की, बूढ़े माँ बाप की केयर करना, उनकी देखभाल करना अपनी जिम्मेदारी समझते। ये हमारे संस्कारों का हिस्सा है, हमें अलग से कोई बताता नहीं है इन चीजों के बारे में। एंड मैरिज इज हेल्ड टू बी अ सैक्रेड यूनियन विद हस्बैंड एंड वाइफ बॉन्डेड फॉर लाइफ। शादी या विवाह भी हमारी भारतीय संस्कृति में एग्रीमेंट नहीं है, वो संस्कार है। और ये संस्कार अंतिम सांसों तक पति पत्नी निभाते भी है। अनफॉर्चुनेटली आर एटीट्यूड टुवर्ड्स द कम्युनिटी इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम आर एटीट्यूड टुवर्ड्स द फैमिली। पर यहां से नारायण मूर्ति अपनी बात करते हैं, अगर हम परिवार के प्रति इतने सजग हैं, अपनी जिम्मेदारियों को, एहसास को समझते हैं, पर यही एहसास समाज के प्रति हमारा नहीं होता, हमारी एटीट्यूड कुछ अलग हो जाती है, ये एक चिंता का विषय है। ऑल्दो वी कीप आवर होम स्पॉटलेस, व्हेन वी गो आउट वी डू नॉट थिंक ट्वाइस बिफोर लिटरिंग। अब एक बात यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, जब हम अपने घर को स्पॉटलेस रखते, साफ सुथरा रखते, एक धब्बा धब्बा भी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्या बाहर हम जाते समय ऐसा ही सोचते हैं? ऑन द अदर हैंड पार्क्स इन द वेस्ट आर जनरली फ्री ऑफ लिटर एंड स्ट्रीट्स आर क्लीन। अगर आप बाहर जाएंगे, दूसरे देशों में जाएंगे, वेस्टर्न कंट्रीज में, यूरोपियन कंट्रीज में जाएंगे, तो रास्ते बिल्कुल साफ सुथरे चकाचक नजर आते हैं और किसी भी प्रकार की गंदगी वहां पर नहीं दिखाई देती। जो हम अपने घर के बारे में सोचते, वो देश के रास्तों के बारे में, देश के गार्डन्स के बारे में, अपने समाज के बारे में क्यों नहीं सोचते? इस इंपॉर्टेंट बात को यहाँ पर नारायण मूर्ति उजागर करते हैं। वी आर ऑल एपेथेटिक एपेथेटिक अबाउट कम्युनिटी मैटर्स। अब कम्युनिटी मैटर्स के बारे में हम बहुत एपेथेटिक है। एपेथेटिक इस बारे में कि हम सोचते ही नहीं, संचिता नहीं है उसके बारे में। सिंपैथी का होना बात समझ में आती है, एंटीपैथी भी समझ में आती है, पर उदासीनता समाज के प्रति हमारे पास बहुत है, इसलिए इस एपेथी को वो उजागर करने का प्रयास करते हैं। वी सी सीरियस प्रॉब्लम्स अराउंड अस बट बिहेव एज इफ दे आर समवन एल्सेस रिस्पॉन्सिबिलिटी। बहुत गंभीर समस्याएं भी हमारे इर्द गिर्द होती है, पर हम उन समस्याओं को टाल देते हैं ये समझकर कि ये मेरा काम नहीं है, ये किसी और की जिम्मेदारी है। फॉर इंस्टेंस ऑल ऑफ अस आर अवेयर ऑफ द प्रॉब्लम ऑफ ड्रॉट इन इंडिया। भारत में सूखा पड़ता है और सूखे के इस समस्या के बारे में हमें जानकारी है, पानी का अकाल पड़ जाता है। एंड मोर देन 40 इयर्स अगो इरिगेशन एक्सपर्ट्स डॉक्टर के एल राव सजेस्टेड सॉल्विंग दिस प्रॉब्लम बाय क्रिएटिंग वाटर ग्रिड कनेक्टिंग द रिवर्स इन नॉर्थ एंड साउथ इंडिया। 40 साल पहले डॉक्टर के एल राव जैसे वैज्ञानिकों ने इस बारे में पहले ही आगाह किया था कि दक्षिण भारत की नदियों को उत्तर भारत की नदियों से जोड़ दिया जाए। हाउएवर नथिंग हैज बीन डन अबाउट दिस। एनआर मूर्ति इस बारे में खेद व्यक्त करते हैं कि इस बारे में चर्चा होती है पर अभी तक कोई भी काम हुआ नहीं है। द स्टोरी ऑफ द पावर शॉर्टेज इन बैंगलोर इज अनदर एग्जाम्पल। पानी की समस्या कई सालों से भारत के हर कोने में, लोग जब भी समर सीजन आता है, ग्रीष्म काल आता है, हम पानी की समस्याओं को हर बार सुनते हैं, देखते हैं, भुगतते हैं, पर हमने उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया। दूसरा एक प्रॉब्लम है पावर शॉर्टेज का। पावर शॉर्टेज इन बैंगलोर इज अनदर एग्जाम्पल। इन 1983 इट वॉज डिसाइडेड टू बिल्ड अ थर्मल पावर प्लांट टू मीट बैंगलोर पावर रिक्वायरमेंट। बैंगलोर की बिजली की समस्या का समाधान के लिए एक थर्मल पावर प्लांट की चर्चा हुई थी 1983 के दशक में। अनफॉर्चुनेटली वी स्टिल नॉट हैव स्टार्टेड ही। जब ये स्पीच दिया गया था, लिखा गया था, तब वो मानते हैं कि हमने अभी तक इस बारे में कोई पहल नहीं की। 5 इयर्स अगो बिकॉज ऑफ द कॉन्स्टेंट फॉरेन ट्रैवल रिक्वायर्ड इन सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री आई सजेस्टेड 240 पेज पासपोर्ट टू द गवर्नमेंट सो दैट फ्रिक्वेंट विजिट्स टू पासपोर्ट ऑफिस आर अवॉइडेड। विदेशी कंपनियों के साथ एग्रीमेंट होते हैं, इंफोसिस जैसे कंपनी का विस्तार भी विदेशों में है, तो कई बार विदेशों में जाना पड़ता है।
इसलिए पासपोर्ट में तकरीबन 240 पेजेस होने चाहिए। इस प्रकार का एक सजेशन एनआर मूर्ति ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को दिया था ताकि बार बार पासपोर्ट ऑफिस ना जाना पड़े। आई हैव येट टू गेट ए रिप्लाई फ्रॉम द मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स रिगार्डिंग दिस। बहुत जिम्मेदारी के साथ एनआर मूर्ति इस बात को उजागर करते हैं कि मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने इस सजेशन के बारे में अभी तक उनके साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं किया। कुड द रीजन फॉर ऑल दिस बी दैट वी आर रूल्ड बाय द फॉरेनर्स फॉर ओवर 1,000 years एंड केम टू बिलीव दैट सॉल्विंग पब्लिक प्रॉब्लम्स वाज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द फॉरेन रूलर्स। वो एक सवाल भी पूछते, क्या हजारों सालों से विदेशी सत्ताओं ने हमारे ऊपर शासन किया? क्या इसलिए हमें आदत पड़ गई है कि अपनी समस्याओं को कोई विदेशी सत्ता आकर ही सॉल्व करेंगी, हम सॉल्व नहीं करेंगे? इट इज नॉट अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। ऐसा ही हम सोचना शुरू कर दिए हैं। इवन अवर डिसीजंस मेकर लुक टू समवेयर एल्स टू टेक डिसीजंस। जब निर्णय की बारी भी आती है तो हमारे निर्णय कोई और लेगा, इसी मानसिकता में हम विचरण करते हैं। इन द वेस्ट इंडिविजुअल्स अंडरस्टैंड दैट दे हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल टू देयर कम्युनिटी। ईस्टर्न कंट्रीज में, इंडियन कम्युनिटीज में और वेस्टर्न कंट्रीज में ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट फर्क वो हमारे सामने उजागर करते। वेस्टर्न कंट्रीज में, विदेशों में, पाश्चात्य देशों में हर एक व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी को समझता है टुवर्ड्स देयर कम्युनिटी। अपने समाज के प्रति क्या क्या जिम्मेदारियां हैं ये हम इस बात को समझते हैं। दे केयर फॉर देयर सोसाइटी एंड दे सेक्रीफाइस फॉर इट। वो समाज का महत्व समझते हैं और अपने समाज के लिए त्याग भी, बलिदान भी करते हैं। फर्दर दे सॉल्व सोसाइटल प्रॉब्लम्स प्रोएक्टिवली। बहुत एक्टिव होकर वो जो भी समाज के इश्यूज है, प्रॉब्लम है, उन्हें सामने आकर वो सॉल्व करते हैं। दिस इज वेयर वी नीड टू लर्न फ्रॉम द वेस्ट। यही वो जगह है, यही वो बात है, हमें वेस्टर्न कंट्रीज से ये सीखना चाहिए। सक्सेसफुल सोसाइटीज आर दोस दैट हार्मोनियसली कंबाइन लॉयल्टी टू फैमिली एंड लॉयल टू कम्युनिटी। अगर एक कामयाब समाज की अगर आप बात करते हैं, कल्पना करते हैं, तो कामयाब समाज किसे कहेंगे? ऐसा समाज जो अपने घर की जिम्मेदारियों के जैसा ही समाज की जिम्मेदारियों के प्रति भी ईमानदार है, उसी समाज को हम जिम्मेदार समाज कह सकते हैं। जापान में बहुत सुंदर कहावत कही जाती है, लोग कितने हैं जिससे देश महान है या नहीं, इस बात का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। पर उस देश के लोग कैसे हैं, इस बात से वो राष्ट्र कितना महान है, इस बात का अंदाजा लगाना आसान हो जाता है। एक्नोलेजिंग द अकम्प्लिशमेंट ऑफ अदर्स इन माई ओपिनियन एक्सटेंसिव ट्रेवल्स आई हैव नॉट कम अक्रॉस अनदर सोसाइटी वेयर पीपल आर कंटेम्पटियस ऑफ बेटर सोसाइटीज एज वी आर। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात को वो कहते हैं कि बहुत सारे देशों में उन्होंने विदेशों में यात्रा की है एंड विद अ लिटिल प्रोग्रेस एज वी हैव अचीव्ड दिस एटीट्यूड इज इंसिडेंटली इज नथिंग न्यू। अल बिरानी द नोटेड अरेबिक लॉजिशियन एंड ट्रैवलर ऑफ द 10th सेंचुरी हु स्पेंट अबाउट 30 years इन इंडिया रेफर टू इट। एक अल बुरानी ट्रैवलर, अरेबिक ट्रैवलर थे, एक लॉजिशियन भी थे और एक सफर भी कर रहे थे 10वीं सेंचुरी भारत में। तकरीबन 30 साल उन्होंने भारत में गुजारे हैं। उनका संदर्भ देखकर एनआर मूर्ति एक बात को यहाँ पर कहते हैं कि अपने समाज के प्रति जिम्मेदारियों का एहसास हमें कितना है और विदेशी लोगों में कितना है, इस बात को हमें समझना होगा। क्या हम दूसरों की तारीफ करते हैं, प्रशंसा करते हैं और उनके योगदान की सराहना करते हैं? अकॉर्डिंग टू हिम मोस्ट इंडियंस पंडित्स कंसिडर्ड इट बिलो देयर डिग्निटी इवन टू डिबेट विथ हिम। भारत की ये वर्ण व्यवस्था की बात कीजिए या समाज व्यवस्था की बात कीजिए, बहुत सारे पंडित विद्वान लोग बाकी लोगों से चर्चा करना अपने दर्जे के नीचे का काम समझते हैं। इनफैक्ट ऑन द फ्यू ओकेजंस व्हेन पंडित वाज विलिंग टू लिसन टू बिरानी एंड फाउंड हिज आर्गुमेंट टू बी साउंड द पंडित इनवेरियबली आस्क्ड द अरब फिलोसोफर व्हिच इंडियन हैड टॉट हिम। जब अल बुरानी से इस बारे में भारतीय पंडितों की चर्चा होती थी, विद्वानों की, तब उनसे सवाल पूछा जाता था कि ये सारी अच्छी अच्छी बातें कौन से भारतीय विद्वान ने आपको सिखाई है? इफ वी वॉन्ट टू प्रोग्रेस वी मस्ट लिसन टू एंड लर्न फ्रॉम पीपल हु हैव परफॉर्म बेटर देन अस।
एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर एनआर मूर्ति करते, अगर आपको कामयाब होना है तो हमें दूसरों की सुननी भी चाहिए एंड लर्न फ्रॉम पीपल, और उन लोगों से सीखना भी चाहिए जिन्होंने हमसे बेहतर परफॉर्म किया है। जो हमसे बेहतर है उनसे सीखने में कोई बुराई नहीं है। अकाउंटेबिलिटी एक चीज होती है, जिस काम को आपको सौंपा जाता है उसको कितने जिम्मेदारी के साथ, कितने विश्वसनीयता के साथ आप निभाते हैं। Another attribute we must learn from the West is accountability. There are held responsible for what you do irrespective of your position. However, in India, the more important you are, the less answerable you become. अब भारत में परिस्थिति विचित्र है, वहां हर एक व्यक्ति अपने काम के लिए जिम्मेदार होता है। यहाँ हम जितनी जिम्मेदारियां लोगों के ऊपर डालते हैं वो उतना ही गैर जिम्मेदार हो जाता है। एंड फॉर इंस्टेंस, सीनियर पॉलिटिशियन वंस डिक्लेयर दैट ही फॉरगॉट टू फाइल हिज टैक्स रिटर्न फॉर 10 कंसेक्यूटिव इयर्स। वो एक राजनेता की बात यहाँ करते हैं। नेताजी ने किसी सभा में कह दिया कि 10 साल से उन्होंने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल ही नहीं किया है एंड गॉट अवे विद इट, और फिर छुटकारा मिल गया उनको। Although there are over 100 loss-making public sectors unit belonging to the central government, 100 से ज्यादा ऐसे उद्योग गिनाए जा सकते जो घाटे में चल रहे हैं। I have not seen action taken for bad performance against top managers in these organizations. एक कठोर बात यहाँ पर एनआर मूर्ति करते हैं। अगर उद्योग बीमार है तो क्या कभी उस मैनेजर को आपने जिम्मेदार समझा है? कभी कोई कार्रवाई उसके खिलाफ की है बैड परफॉर्मेंस के लिए? ऐसे एग्जाम्पल्स पब्लिक सेक्टर्स में, गवर्नमेंट सेक्टर्स में नहीं दिखाई देते। क्यों न नेताओं को, राजनेताओं को, पब्लिक सेक्टर्स की कंपनीज को चलाने वाले लोगों को भी इस बात के लिए जिम्मेदार पकड़ा दिया जाए, कर दिया जाए, ताकि वो भी इन सवालों के जवाब दे सके। पर हमने उस प्रकार की संस्कृति का निर्माण नहीं किया है। एक डिग्निटी ऑफ लेबर ये बहुत बड़ा इश्यू बनते जा रहा है। वेरास This is an integral part of Western value system. In India, we revere only supposedly intellectual work. आजकल हमारे यहाँ एक चलन सा हो गया, हर एक को ऑफिसर बनना है, हर एक को क्लर्क बाबू बनना है। छोटे काम किसी को नहीं करने, घर के काम किसी को नहीं करने, खेती किसानी के काम किसी को नहीं करने हैं। सबको खेती किसानी करना, अपने भी काम करना शर्मनाक लगने लगा है। शर्म आती है लोगों को। अपने काम को ईमानदारी से करने में किस बात की शर्म है? डिग्निटी ऑफ लेबर की बात यहाँ पर अगर एनआर मूर्ति करते हैं तो वो बहुत सारे ऐसे इंजीनियर का एग्जाम्पल देते हैं। आई हैव सीन मेनी इंजीनियर्स फ्रेश फ्रॉम कॉलेज हु ओनली वांट टू डू कटिंग एज वर्क एंड नॉट वर्क दैट इज ऑफ द रिलेवेंस टू बिजनेस एंड अ कंट्री। उनको सिर्फ साफ सुथरे और कटिंग एजेस वाले काम ही उनको करने हैं, जहां पर आपके कपड़े की इस्त्री भी खराब ना हो। बिजनेस और देश के संदर्भ में आवश्यक जो भी काम हो सकते हैं वो काम करने से कतराते हैं। फॉर एनीथिंग टू बी रन सक्सेसफुली, एवरीवन फ्रॉम द सीईओ टू द पर्सन हु सर्व्स ही मस्ट डिस्चार्ज हिज और हर ड्यूटीज इन अ रिस्पॉन्सिबल मैनर। अगर किसी कंपनी को, हम देश को अगर चलाना चाहते हैं तो कंपनी के सीईओ से लेके सबसे बड़े ऑफिसर से लेके चाय बनाने वाले, चाय सर्व करने वाले छोटे से एम्प्लॉय तक, सभी लोगों को अपने अपने कामों को ईमानदारी से अंजाम देना होगा। तभी कोई देश, तभी कोई कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी के रूप में चल सकती है। वी देयरफॉर नीड अ माइंडसेट दैट रिवार्ड्स एवरीवन हु पुट्स इन ऑनेस्ट वर्क नो मैटर व्हाट इट इज। हर एक व्यक्ति को आदर सम्मान के साथ हमने देखना चाहिए, वो हर एक व्यक्ति जो छोटे से छोटा काम ईमानदारी से करता है। प्रोफेशनलिज्म एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है वेस्टर्न कंट्रीज में, जो इंडियन कम्युनिटी में हम लैक करते हैं। इन द वेस्ट पीपल डू नॉट लेट पर्सनल रिलेशंस इंटरफेयर विद देयर प्रोफेशनल डीलिंग्स। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अगर कॉलेज किसी मैनेजमेंट का है तो उनके रिश्तेदार वहां पर कर्मचारी हो जाते हैं, वो भले ही लायक हो या ना हो। कंपनी अगर किसी की है तो घर का व्यक्ति लायक हो या ना, वो वहां का एम्प्लॉय बन जाता है। तो उद्योग चलाते समय, देश चलाते समय, राजनीति करते समय हम रिश्तेदारियां ज्यादा निभाते, देश के हित को दरकरार कर देते।
दे डू नॉट हेजिटेट टू चेस्टिसाइज अ कलीग फॉर इनकॉम्पिटेंस, और अगर वो इनकॉम्पिटेंस है, काम करने के लायक नहीं है, तो हम उसकी निंदा भी नहीं करते, इवन इफ इज अ फ्रेंड, पर फॉरेन कंट्रीज में, विदेशों में इस प्रकार का प्रोफेशनलिज्म नहीं है। वो बहुत प्रोफेशनल है, वो अपने काम के साथ रिश्तों को मिक्स नहीं करते। इन इंडिया वी टेंड टू व्यू इवन वर्क इंटरेक्शंस फ्रॉम अ पर्सनल पर्सपेक्टिव, हम काम को भी अपने पर्सनल पर्सपेक्टिव से देखते हैं। वी आर ऑल्सो द मोस्ट थिन स्किन सोसाइटी इन द वर्ल्ड, वी सी इंसल्ट्स वेयर नन इज मीट। हमारे देश में मान अपमान सम्मान इन सारी चीजों को बहुत ही बारीकी से देखकर हम कंपनी के हितों की रक्षा के बारे में सोचते ही नहीं है। वी एक्सटेंड दिस लैक ऑफ प्रोफेशनलिज्म टू आवर सेंस ऑफ पंक्चुअलिटी। प्रोफेशनलिज्म तो है ही नहीं हमारे पास, सिर्फ रिश्तेदारी निभाते रहते हैं। अब राजनीति के किसी भी अध्याय को पलट कर देख लीजिए, ये बात रिश्तेदारी वगैरह कंपनीज को देख लीजिए, स्कूल्स को, कॉलेजेस को देख लीजिए, ये बात आपको जिधर उधर दिखाई देंगी। इसके साथ और एक प्रॉब्लम हमारी कम्युनिटी में दिखाई देता है, लैक ऑफ सेंस ऑफ पंक्चुअलिटी। समय पर आना, समय पर काम करना, समय के ऊपर सारी चीजें बंधी हुई रिस्ट्रिक्शन के साथ काम करना, हम इस बात को बिल्कुल नजरअंदाज कर देते हैं। वी डू नॉट रिस्पेक्ट द अदर पर्सन्स टाइम्स। दूसरे का समय बहुत कीमती हो सकता है, इस बात की हम परवाह नहीं करते। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम ऑलवेज रन्स लेट, भारत का सबसे स्टैंडर्ड समय वो है जो हमेशा लेट रहता है। एंड डेडलाइंस आर टिपिकली नॉट मेट, अगर किसी काम के लिए कोई डेडलाइन दी जाती है, कोई सीमा रेखा बांध दी जाती है, तो उसका हम कभी पालन करते ही नहीं है, हमेशा टारगेट के पीछे रहते हैं। इसलिए प्रोफेशनलिज्म को, पंक्चुअलिटी को हमारे जिंदगी का हिस्सा हमने बनाना चाहिए। एक इंटेलेक्चुअल इंडिपेंडेंस की भी बात होती है। फ्रॉम द टाइम देयर चिल्ड्रन आर वेरी यंग, वेस्टर्न पेरेंट्स टीच देम टू थिंक फॉर देमसेल्व्स। जब पाश्चात्य देशों में आप जाएंगे तो वहां के बच्चों को बचपने से ही अपने बारे में सोचना सिखाया जाता है। हेंस दिस चिल्ड्रन ग्रो अप टू बी स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंट एडल्ट्स। इसलिए जब वो बड़े होते हैं तो बहुत कॉन्फिडेंट युवा के रूप में वो बड़े होते हैं। हमारे यहाँ डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है, 25-30 साल तक भी बच्चे अपने पैरों पर खड़े नहीं होते, अभी भी माँ बाप के ऊपर डिपेंडेंट है, पॉकेट मनी के लिए, बहुत सारी चीजों के लिए। पाश्चात्य देशों में ऐसा नहीं होता। हाउएवर इन इंडिया वी सफर फ्रॉम फ्यूडल थिंकिंग, एंड आई हैव सीन ब्राइट पीपल हु प्रेफर टू बी टोल्ड व्हाट टू डू बाय देयर बॉसेस। अब बहुत सारे इंडस्ट्रीज में एनआर मूर्ति काम कर चुके हैं, उन्होंने कई लम्हे, कई पल ऐसे देखे हैं जहां पर जो एक्सेलेंट कोई वर्कर भी हो, ब्रिलियंट भी हो, तो बॉसेस उसको इंस्ट्रक्शन देते हैं, बॉस जो कहेगा वही उनको करना होता है। वी नीड टू ओवरकम दिस एटीट्यूड इफ वी आर टू सक्सीड ग्लोबली। ये बॉसिज्म जो इंडिया में चलता है, साहब के आगे कुछ भी ज्ञान की बातें नहीं बताना, इस प्रकार की जो मानसिकता इंडिया में बनी हुई है, इस मानसिकता से हमें जितने जल्दी निजात मिले देश के लिए अच्छा है, अदरवाइज हम ग्लोबली सक्सीड हो ही नहीं पाएंगे। ऑनरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी प्रोफेशनलिज्म का। द वेस्टर्न वैल्यू सिस्टम टीचेस रिस्पेक्ट आवर कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस। अगर आपने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है तो आपकी कुछ जिम्मेदारियां भी है, कुछ ऑब्लिगेशंस भी है। इन इंडिया वी कंसिडर अवर मैरिज वॉज अ सैक्रेट। शादी करते समय, सात फेरे लेते समय जो भी दूल्हा दुल्हन एक दूसरे को वचन देते हैं, उन्हें हम पवित्र मानते हैं। हाउएवर वी डू नॉट एक्सटेंड दीज टू द पब्लिक डोमेन। फिर जिन रिश्तों को, जिन एग्रीमेंट्स को आप पवित्र मानते हैं शादी के समय, उन सारे एग्रीमेंट्स को पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं पवित्र मानते? जब समूह में काम करते हैं, समाज में काम करते हैं, तो उन रिश्तों की तरह अपने प्रोफेशनल रिश्तों को क्यों नहीं निभाते? फॉर इंस्टेंस, आई हैड रिकमेंडेड सेवरल स्टूडेंट्स फॉर नेशनल स्कॉलरशिप फॉर हायर स्टडीज इन यूएस यूनिवर्सिटीज। विदेशी पाश्चात्य यूएस यूनिवर्सिटीज में पढ़ने के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स को हमने भेजना चाहिए, इस प्रकार का रिकमेंडेशंस भी एन आर मूर्ति ने किया। मोस्ट ऑफ देम डिड नॉट रिटर्न टू इंडिया इवन दो कॉन्ट्रेक्चुअली दे वर ऑब्लिगेटेड टू स्पेंड 5 years हियर आफ्टर गेटिंग देयर डिग्री। भारत सरकार ने बहुत सारा पैसा खर्चा करके विद्यार्थियों को विदेशों में पढ़ने के लिए भेजा भी है, पर वहां पढ़ने के बाद में
अगर वो इंडिया या भारत वापस नहीं आते, अपनी सेवा का निर्वहन नहीं करते, तो ये हमारे कॉन्ट्रैक्ट का डिसऑनर हो गया। देश उम्मीद करता है कि आपके ऊपर जो भी पैसा खर्चा किया गया है, खर्चा किया जा रहा है, आप आकर अपनी सेवाओं को देश को बेहतर बनाने के लिए दे। पर हमारी मानसिकता कुछ अलग हो जाती है। मोर ओवर, अकॉर्डिंग टू द प्रोफेसर एट रेपुटेड यूएस यूनिवर्सिटी, द हाईएस्ट डिफॉल्ट रेट फॉर स्टूडेंट्स लोन इज अमंग इंडियंस। जो विद्यार्थी पढ़ने के लिए लोन्स लेते हैं और विदेश में जाकर पढ़ते हैं, सबसे ज्यादा डिफॉल्टर इंडियन स्टूडेंट का रेशियो है, ऐसे यूएस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर मानते हैं, इवन दो दे लैंड ल्यूक्रेटिव जॉब्स आफ्टर ग्रेजुएटिंग। ग्रेजुएट होते हैं, विदेशों में अच्छी अच्छी नौकरी आ पाते हैं, पर भारत सरकार ने जो लोन दिया है उनको पढ़ने के लिए, उस लोन को डिफॉल्ट कर देते, डुबाते हैं। ये मानसिकता ठीक नहीं है। इनफैक्ट देयर बिहेवियर हैज मेड इट डिफिकल्ट फॉर अदर इंडियन स्टूडेंट्स टू गेट लोन्स। और इस प्रवृत्ति का परिणाम ये होता है कि बाकी जो जरूरतमंद होशियार इंटेलेक्चुअल स्टूडेंट्स हैं, उन्हें भी फिर शक की नजर से देखा जाता है। ये सिर्फ भारतीय विद्यार्थी नहीं, भारतीय नेताओं को, राजनेताओं को, इंडस्ट्री चलाने वाले कंपनीज के ओनर को भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए। आपने जो जो लोन कॉन्ट्रैक्ट के तौर पर लिया है, उसका एक-एक पैसा आपने चुकाना चाहिए, ताकि देश के लोगों के इनकम टैक्स के माध्यम से जो पैसा सरकार को दिया गया है, वो किसी पूंजीपतियों के लोन के रूप में ना डूब जाए। इनफैक्ट देयर बिहेवियर हैज मेड इट डिफिकल्ट फॉर अदर इंडियन स्टूडेंट्स टू गेट लोन्स। वी हैव टू चेंज दिस एटीट्यूड। लोन वापस नहीं करने की स्टूडेंट्स की इस प्रवृत्ति को हमें रोकना होगा, अदरवाइज हमारे संस्कार फिर सुधर नहीं पाएंगे। वी आर ऑल अवेयर ऑफ आवर राइट्स एज सिटीजंस। एक नागरिक के रूप में हमारे अधिकार क्या है, इस बात का हमें पहले अंदाजा रहता है। हाउएवर, वी ऑफन फेल टू एक्नोलेज ड्यूटी दैट अकंपनीज एवरी राइट। भारतीय संविधान ने अगर आपके कुछ अधिकारों की चर्चा की है, तो साथ में कर्तव्यों का एक अध्याय भी जोड़ा है। हम सिर्फ अपने अधिकारों के बारे में सजग होते हैं, कर्तव्यों की बात नहीं करते। वी शुड कीप इन माइंड व्हाट फॉर्मर यूएस प्रेसिडेंट आइजनहावर सेड। ड्वाइट आइजनहावर ने जिस बात को कहा था, उस बात को हमें ध्यान में रखना होगा। अमेरिकन राष्ट्रपति कहते हैं, अ पीपल दैट वैल्यूज इट्स प्रिविलेजेस अबव इट प्रिंसिपल्स सून लूज इज बोथ। जो लोग अपने वैल्यूज के ऊपर प्रिविलेजेस को मानते हैं, वो लोग हमेशा अपने सिद्धांतों को गवा बैठते हैं, दोनों। सो लेट अस वर्क टुवर्ड्स द सोसाइटी वेयर वन वुड डू अनटू अदर्स व्हाट वी वुड हैव देम टू डू अनटू अस। हम लोगों से उम्मीद करते हैं कि लोगों ने हमारे लिए ये काम करना चाहिए। उनके लिए जब हम अपने कामों का निर्वहन ईमानदारी से करेंगे, तभी देश और समाज एक आदर्श स्थिति में पहुंचेगा एंड मेक अवर कंट्री ग्रेट। तभी हम भारत को एक महान राष्ट्र बना पाएंगे। कुछ चीजें कड़वी लगती है सुनने में, पर एनआर मूर्ति ने वर्तमान परिस्थितियों में जिन चीजों को समझाने का प्रयास किया है, जरूरी है, दीज आर की फैक्टर्स विच कैन चेंज इंडिया इंटू अ ग्रेट नेशन। अगर भारत को महान राष्ट्र बनाना है, तो उनकी बताई गई बातों को हमें गौर से सुनना भी पड़ेगा, अमल में लाना भी पड़ेगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप दैट दिस डिस्कशन विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड योर राइट्स एज वेल एज योर ड्यूटीज टू। थैंक यू वेरी मच।